हेलो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं बेसन का हलवा। इसके लिए हम एक कढ़ाई को गैस पर रखेंगे और उसमें 2 से 3 चम्मच देसी घी के डालेंगे। मैं कुछ भी बनाती हूँ तो देसी घी में ही बनाती हूँ। एक साइड में अब हम पैन में पानी रख लेंगे, जो कि बाद में इसी में ऐड होएगा। घी गर्म हो चुका है हमारा, इसमें हमने बेसन डाल लिया है। बेसन को अच्छे से भून लेंगे जब तक ये रेड ब्राउन नहीं होता। बेसन हल्का हल्का ब्राउन होना स्टार्ट हो गया है। अब हमें इसके अकॉर्डिंग अपनी चीनी निकाल के रख लेंगे हम। अब अपनी मैं कोई भी सामान नाप तोल के नहीं बनाती। अब वो देखिए हमारा बेसन अच्छे से भुन चुका है, कितना प्यारा कलर आ गया है उसका, और इसने घी भी छोड़ दिया है। इसका मतलब हमारा बेसन अच्छे से भुन चुका है और ये रेडी है। अब हम थोड़ी देर इसको और ऐसे ही चलाते रहेंगे। गैस सिम कर लेंगे अपना। हमारा पानी भी बॉईल हो चुका है। इसका गैस बंद कर देंगे अब हम, और इसको सीधा इसी में हलवे के अंदर डाल देंगे। अपनी कड़छी को जल्दी जल्दी हिलाते रहना कड़छी के साथ। इसमें लम्स नहीं पड़ने चाहिए। इसे थोड़ा कड़छी को दबा दबा कर घुमाना, ताकि बिल्कुल स्मूथ और सॉफ्ट हलवा तैयार हो। इसमें हमने चीनी भी ऐड कर दी है। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा डाल सकते हैं। कईयों को ज़्यादा मीठा पसंद है तो ज़्यादा डाल सकते हैं, कईयों को कम मीठा पसंद है तो कम डाल सकते हैं। देखिए बिल्कुल कोई लम्स नहीं है इसके अंदर। बहुत अच्छा बन के रेडी हो गया है। ये स्पेशली जिनको कोल्ड, जुकाम, खांसी वगैरह हुई रहती है, गला ख़राब होता है, उनके लिए बहुत ही अच्छा रहता है। इसको हम ज़्यादा सख्त नहीं करेंगे, ऐसे ही पतला पतला छोड़ देंगे इसको। इसे सिर्फ 30 सेकंड के लिए ढकेंगे हम। देखिए कितना अच्छा बन गया है। ये ठंडा होने के बाद थोड़ा और थिक हो जाएगा। इसको अगर हम गरम गरम खाते हैं, बच्चों को देते हैं, तो उनका कोल्ड एक ही दिन में ठीक हो जाता है। इसके अंदर आप ड्राई फ्रूट वगैरह भी ऐड कर सकते हो। मैंने बच्चों के लिए बनाया है। बच्चे ड्राई फ्रूट इसके अंदर नहीं लाइक करते, उन्हें सिर्फ प्लेन हलवा ही अच्छा लगता है, तो मैंने प्लेन रखा है। ड्राई फ्रूट डालना ऑप्शनली है, अगर आप डालना